लड़की दुकान से खाना खा लेती है और जब पैसे देने का समय आता है तो उसमें नमक मिलाकर दुकान वाले को दिखाती है कि इसमें बहुत नमक है, मैं इसके पैसे नहीं दूंगी, आप फिर से मुझे बनाकर। लड़का स्वाद करके देखता है तो सच में उसमें नमक था। वो फिर से दूसरा बनाने लगा है। वास्तव में लड़की का भी एक होटल था। वो वहाँ पर खाना का स्वाद लेने के लिए आया क्योंकि कुछ दिनों में उसके साथ ही लड़की का कंपटीशन होने वाला था। फिर एक दिन लड़की के होटल में उसका दोस्त में लाइव आकर झूठ बोलती है कि यहाँ पर सबसे अच्छा खाना मिलता है ताकि लोग उनको सपोर्ट करें और उसके यहाँ से खाना। लेकिन लड़का उसको देख लेता है और उसका वीडियो बना लेता है और लाइव चैट में सबको बता देता है। अगले दिन सभी लोग अपनी अपनी तैयारी के साथ प्रतियोगिता के लिए सभी मीडिया लगा देती है। सभी लोग बैठकर शो शुरू होने का इंतजार करें। जज उनकी कोशिश देखकर खुश हो। लड़के ने जिस डिश को बनाने के लिए प्रैक्टिस की थी वो उसको बनाना ही नहीं था। उसको समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे, समय खत्म हो जाता है। अब क्या लगता है कौन जीतेगा? कमेंट में बताएं।